एक मुर्गी बहुत सारे अंडे देती है और एक तोता अपने घोंसला में बहुत सारे अंडे देता है। कुछ दिनों बाद अंडों से बहुत सारे बच्चे निकलते हैं। अब एक दिन मुर्गी अपने बच्चे और तोते के बच्चों के साथ दाना चुग रही होती है। तभी अचानक एक बाज मुर्गी के बच्चे को उठा लेता और मुर्गी रोने लगता है। फिर तोता बाज से फाइट करता है और बाज को मार गिराता है और अब मुर्गी फिर से रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया